बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक पैनल आया है मेरे पास 150 वाट का, जो एम्पियर और वोल्ट जो है बिल्कुल ज़ीरो शो कर रहा है, मतलब किसी भी तरह का कोई भी काम नहीं कर रहा। तो इसकी डब्बी जो है वो कंप्लीट ख़राब है। तो सबसे पहले इसकी डब्बी को निकाल कर चेक करेंगे कि क्या मसला है इसमें, कि डब्बी क्यों काम नहीं करी, और उसके बाद इसकी डब्बी जो है वो चेंज भी करेंगे आपके सामने। आप बस वीडियो देखते रहें। और ये टेस्टर की मदद से मैं इसकी डब्बी निकाल रहा हूँ, और निकाल के इसको चेक करेंगे अच्छे से, या आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि ये जो है गिलू के साथ लगी होती है, तो इसके साथ जो जल्दी वो नहीं करनी होती। तो सुकून के साथ स्लो स्लो इसको निकालने की कोशिश करेंगे, ताकि डब्बी जो है वो निकल जाए और पैनल में कोई ख़राबी ना हो। जी दोस्तों, ये देखें, ये इसके डायोड जो है वो जले हुए हैं, और इसमें भी निशान हो चुके हैं। ये देखें, ये इसमें बिल्कुल निशान हो चुके हैं। तो ये डब्बी जो है बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, तभी ये डब्बी काम नहीं कर रही थी। तो सबसे पहले इस डब्बी को मुकम्मल निकालेंगे, और ये सोल्डरिंग की मदद से इसके जो कनेक्शन है वो भी निकालेंगे। निकाल कर इसको अच्छे से साफ़ करके फिर इसमें जो है हम वो दूसरी डब्बी लगाएंगे आपके सामने, और उसके बाद जो है आखिर में इसके वोल्ट और एम्पियर भी चेक करेंगे। तो आप वीडियो के साथ बने रहें। तो जी दोस्तों, तो डब्बी मैंने निकाल दी है। अब ये कनेक्शन साफ़ करेंगे इनकी दोनों लाइनें। और ये दूसरी डब्बी जो है वो मेरे पास पड़ी हुई थी इसके लिए, 3 डायोड वाली, क्योंकि इसमें पहले जो लगी हुई है वो 3 डायोड लगी हुई है। तो हमेशा डब्बी वही लगाएं जो उसमें लगी हुई हो। तो इसको खोलेंगे और इसको देखेंगे इसमें कितने डायोड हैं। जी दोस्तों, ये आप वीडियो देखते रहें, और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जी दोस्तों, ये डब्बी चेक करें आप, ये बिल्कुल रेडी पड़ी हुई है। और ये आप खुद जो है घर में लगा सकते हैं इजीली, क्योंकि हर साइज़ की डब्बी मार्केट में अवेलेबल होती है। तो आप किसी भी साइज़ की डब्बी लेके, जो साइज़ आपके सोलर पैनल में लगी हुई हो पहले से, सेम वही डब्बी लेके 2 डायोड 3 डायोड या ऐसे 15 वाली 35 वाली सारी डब्बियाँ जो है इजीली मार्केट में अवेलेबल होती हैं। तो मैं इसमें ग्लू लगा रहा हूँ। ग्लू लगा के इसके ऊपर डब्बी लगाएंगे, और लगा के इसके फिर कनेक्शन करेंगे, सोल्डरिंग करेंगे इसकी। जी दोस्तों, तो ये डब्बी जो है वो मैंने लगा ली है इसमें। अब बारी है सोल्डरिंग की। तो इसको अच्छे से सोल्डरिंग करेंगे, और सोल्डरिंग करके फिर इसके जो है वोल्ट एम्पियर जो भी इसके हैं वो चेक करेंगे कि ये जो डब्बी है वो सही काम कर रही है कि नहीं कर रही। जी दोस्तों, तो आप वीडियो देखते रहें और वीडियो के साथ बने रहें एंड तक। ये सोल्डरिंग कर रहा हूँ मैं इसकी। सोल्डरिंग अच्छे से करनी होती है, सोल्डरिंग में किसी भी किस्म की कोई लूजिंग ना हो। और जितनी सोल्डरिंग सही होगी और डब्बी सही लगी होगी, तो इंशाल्लाह उसके वोल्ट एम्पियर जो है वो अच्छे से बनेंगे, और जो करंट है वो सही से आएगा। और बैटरी चार्ज करनी हो, या फिर कोई भी इस पर पंखा वगैरह चलाना हो, तो इस पर वो आराम से अच्छे से चलेगा वो। जी दोस्तों, तो ये सोल्डरिंग हो चुकी है इसकी। अब बारी है इसकी वोल्ट और एम्पियर चेक करने की। और वोल्ट और एम्पियर आपके सामने मैं इसके लाइव चेक करूँगा कि कितने वोल्ट और एम्पियर आ रहे हैं इसमें। जी दोस्तों, तो ये कनेक्शन भी मैंने चेक कर लिया, कनेक्शन अच्छे से हो गए हैं इसके, और बिल्कुल डब्बी जो है वो लग चुकी है पैनल में, पैनल रेडी हो चुका है। और इसके एम्पियर और वोल्ट चेक करते हैं। सबसे पहले इसके वोल्ट चेक करेंगे कि वोल्ट कितने आ रहे हैं इसमें। जी दोस्तों, ये डब्बी जो मैंने लगाई आपके सामने, अभी सुबह सुबह का टाइम है, तो इसके वोल्ट देखते हैं कितने आ रहे हैं वोल्ट। तो मीटर आपके सामने है, आप सिर्फ वीडियो को देखें और चेक करें। जी दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह इसके जो है 20.9, मतलब यूँ समझ लें कि 21 वोल्ट इसके आ रहे हैं। और मीटर को रख रहा हूँ मैं अभी एम्पियर पे। ये एम्पियर पे मैंने सेट कर लिया है। इसके एम्पियर चेक करते हैं कितने। जी दोस्तों, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके 6 एम्पियर आ रहे हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे एम्पियर हैं इसके।